सास्काटून में कनाडा में स्टॉर्म आया हुआ पिछले 2 दिन से और तकरीबन कुछ 3-3.5-4 फीट स्नो पड़ी हुई है। शहर तो बिल्कुल सुनसान नज़र आ रहा है इस टाइम पे, लोगों का निकलना बहुत मुश्किल है इस टाइम पे घरों से। तो हम भी बड़ी मुश्किल से निकले हैं। टीम जाना ही है, किधर जाना है? टीम जाना है, टीम जाना है। टीम नहीं जा सकते हम टीम, क्योंकि गाड़ी फंस जा रही है। या उधर से जाना चाहिए, हमें उधर टर्न कर जाना चाहिए। चलो कोई नहीं, अल्लाह खैर करे, देखते हैं गाड़ी फंस ना जाए यहाँ पे। तो हैवी स्नो अभी भी स्टिल पड़ रही है। देखें, ये हम इस टाइम 22nd स्ट्रीट पे आए हुए हैं। गाड़ी निकल जाए बस। अली निकल पीछे वाली गाड़ी से आ जाएगी ना रास्ता? हाँ पिछली वाली निकल जाए। शुक्र अल्लाह का निकल गई है गाड़ी, क्योंकि स्नो तो बहुत ज़्यादा पड़ी हुई है। ये भी अल्लाह का करम है कि गाड़ी निकल गई है। यहाँ पे गाड़ी स्नो में चलाने के लिए आपको ज़रूरी है कि विंटर टायर लाजमी होने चाहिए गाड़ी के, अदरवाइज़ आप यहाँ पे गाड़ी नहीं चला सकते, बहुत मुश्किल है। ये हम अभी अपनी शॉप पे जा रहे हैं, मोबाइल रिपेयरिंग शॉप 22nd सेल के नाम से है। यूटर्न अगर मार सकते हो तो भाई मार लो। हम इधर से यूटर्न लें या नहीं? यूटर्न नहीं लगना, आई थिंक हमें सीधा जाना चाहिए। फंस जाना। हाँ, सो ये सुपर स्टोर है, यहाँ से ये होलसेल चीज़ें सारी घर की ग्रॉसरी की सारी चीज़ें मिलती है जैसे। बाकी ये एडवेंचर लाइफ है सास्काटून में। इस तरह की स्नो पड़े तो एडवेंचरेबल लाइफ है, मीन्स के नॉर्मल नहीं है ये यहाँ का वेदर। कल मैंने जॉब पे भी जाना है अपनी बिगर में, तो देखें कल क्या होता है। अभी तो आज का दिन ही है, देखते हैं कल क्या होगा इंशाल्लाह। ये अली भाई मेरे साथ हैं, अली भाई अपनी शॉप पे जा रहे हैं, अपनी वहाँ पे जाके काम करेंगे इंशाल्लाह। इसलिए स्नो की वजह से हम तकरीबन को ऑलमोस्ट 3 घंटे लेट निकले हैं, क्योंकि स्टक हुए हुए थे। चलो भाई, लेट्स स्टॉप फॉर द पिलग्रिम्स। ये देखें, ये इसके काम देखें, बंदा पूछे एक से ये माँ ही है, ये नहीं घर में बैठते भाई। अब क्या करे बेचारा, इनकी मुझे नहीं समझ आती। ये नशेई सारे इधर घूम रहे होते हैं भाई, बेचारा वो क्या करे, उसने गुजरना तो है ना। हाँ, लेकिन क्या पता। लेकिन यहाँ पे ये जो रोड क्रॉसिंग के लिए जाते हैं, इनकी सबसे ज़्यादा केयर करनी पड़ती है कि आप इनके रोड के होते हुए आप गाड़ी आगे पीछे नहीं कर सकते। इनको आपने ज़्यादा प्रेफर करना होता है कि ये पहले क्रॉस करें, फिर आप कहीं के लिए आगे पीछे टर्न कर सकते हैं। तो ये रूल्स हैं इधर के, और अच्छे रूल्स हैं, क्योंकि ये रूल्स इंसानियत को प्रमोट करते हैं कि इंसान की वैल्यू ज़्यादा है। जो पैदल चलने वाला उसकी ज़्यादा वैल्यू है गाड़ी पे चलने वाले से एज ए कम्पेयर टू। फाइनली आई थिंक वी विल रीच दिस इज सर्कल आई थिंक। या सो वी कैन टेक अ राइट। या ये यहाँ का हाईवे है, सिटी का हाईवे जो है, तो सीधे जाना है या राइट? नहीं, अब आप ऐसा करो, हमने फिर इसी रोड पे आ जाना, 22nd स्ट्रीट। नहीं, लेफ्ट सीधे जाने दो, क्योंकि मैकडॉनल्ड्स के पास से निकलना है, इसने फायदा नहीं, फिर हमने वही चले जाना। ये यहाँ का हाईवे है, तो यहाँ हाईवे के हाल देख लें। लेकिन ये हाईवे पे ये होता है कि इतनी हैवी स्नो रहती नहीं है यहाँ पे ज़्यादा, क्योंकि ये साफ तक रहते हैं। तो गाड़ी हम जा रहे हैं 70-80 पे जाते हैं हाईवे के ऊपर। 90 स्पीड है वैसे तो यहाँ पर, 70-80 ठीक है, स्पीड भी कर सकती है गाड़ी आपकी। तो where we go? Yeah. Right? Yeah. ये कौन सा रास्ता आ गया भाई? फेयरमाउंट ड्राइव आ गई, सारे फ्लैट्स तो हैं। हमने आगे से लेफ्ट टर्न करना है, यहाँ से राइट टर्न करना हमने, 22nd स्ट्रीट एरो शो कर रहा है ये देख। ओके, हो गया 22nd स्ट्रीट राइट। स्टॉप। आगे मुझे राइट लेफ्ट
स्टॉप नहीं। जो राइट साइड पे भी नहीं समझ आ रही, तो इसलिए स्नो के छोटे छोटे से पहाड़ बने हुए हैं। Now we go right? No, straight. Straight? Yeah, we go towards the like the circle. Oh, I got it. What's the point of this? This is a chimp. Yeah. That's gas. Gas. हमसे एक मिस्टेक हो गई थी कि हमने पहले जब हम सर्कल से उतरे तो हमने राइट टर्न करना था, तो हमसे राइट टर्न लिया नहीं गया स्नो की वजह से, तो वो ऊपर से होके आए हम। सीधा जाना पड़ा। फिर हम अभी ऊपर से तकरीबन 3 किलोमीटर का डिस्टेंस था जो हम कवर करके आए हैं इधर घूम के, तो अभी हम अपने राइट वे पे आ गए हैं। तो ये बड़ी जो गाड़ियाँ हैं ना, ये SUVs, इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये उधर जाती है ऊँट है ये ऊँट। क्योंकि ये बॉडी इनकी बड़ी है, 4x4 होती है, तो ये इनको मुश्किल नहीं होती है। ये जो छोटी सेडान होती है ना, इनको प्रॉब्लम होती है। अभी आप इस टाइम देखेंगे रोड पे आपको मोस्टली SUVs या ये कैबन डाले नजर आएंगे आपको, ये जो, क्योंकि ये 4x4 है, इनके इंजन बड़े हैं, रियर व्हील हैं, सेडान आपको बहुत ही कम नजर आएगी। जी आप एक और नई चीज़ दिखाते हैं कि यहाँ पे ये खड़ा हुआ है बंदा, वो सिग्नल पिलर के साथ ही ये बंदा है मांगने वाला यहाँ पे, यानी भुख नंग इतने भी है। हाँ बिल्कुल, जिन्ना काम नहीं करना ना भुख नंग ही देखनी है। पाकिस्तान भी तो इतने भी बहुत स्फीयर वेदर चल रहा है भाई। स्टॉर्म तो अभी भी स्टिल भी है। या एग्जैक्टली। इसलिए ये देखो वो लेफ्ट पुलिस वाला खड़ा है ना, विजिबिलिटी नहीं है शायद कैमरे में आप देख सकते हैं, लेकिन हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा। आपको नज़र आता होगा, हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा। विजिबिलिटी जीरो हो जाती है ऑटोमेटिकली, क्योंकि यहाँ पे आगे गाड़ियाँ चल रही हैं, उनके स्नो। आज हम निकले थे तो सोचा कि आज व्लॉगिंग करते हैं, लाइफ का पहला व्लॉग है हमारा। तो आई होप आप लोगों को पसंद आएगा। अब इंशाल्लाह ताला कोशिश किया करेंगे ऐसे अच्छी से अच्छी वीडियोस लेके आए आपके लिए। कोशिश करेंगे आपको अच्छी एडवेंचर लाइफ यहाँ की कनाडा की दिखाते जिस सिटी में हम रह रहे हैं इसको एक्सप्लोर करें, इसके डाउनटाउन को एक्सप्लोर करें, इसके सबर्ब्स को एक्सप्लोर करें, वो आपको बताएंगे। फिर आपको भी बताएंगे कि स्टार्टिंग में क्या चैलेंज होते हैं बंदे के लिए, जो इंसान नया नया यहाँ पे आता है। तो कनाडा की लाइफ इजी नहीं है, दूर से ही खूबसूरत लगता है कि भाई क्या बात है कनाडा के बंदे कनाडा के लेकिन लाइफ इज नॉट सो इजी लाइक इन कनाडा। लेकिन यहाँ पे मेहनत करनी पड़ती है और मेहनत का आपको और अजर मिलता है। मेहनत की आपको हर चीज उसका रिस्पॉन्स मिलता है। ये इस तरह का वेदर है कि सब ठप हो जाता है, ठप जीरो हो गया कनाडा इस टाइम। पूरा सिटी इस टाइम तकरीबन स्टक हुआ है, नहीं तो इस टाइम पे रोड पे तो इतनी गाड़ियाँ होती हैं कि आपसे ट्रैफिक। ये मैकडॉनल्ड्स आ गया है, मेरी 22nd स्ट्रीट है, ये A&W इंस्टा पान शॉप। यहाँ पे इंस्टा पान शॉप पे पर किस्म की चीज बेच सकते हैं, यूनिक पार्ट्स यहाँ पड़े थे, वो हमारी शॉप आ गई है 22nd सेलफोन के नाम से। या नॉट राइट देयर, लेफ्ट ब्रो। इधर से हम फंस नहीं सकते। नो नहीं फंसते, बेफिक्र हो। ओह फक मैन, आई डिड। या राइट देयर। स्टे। ओके गाइस, फिर अब हम गाड़ी अपनी कर लें पार्क। वो हमारा दोस्त जैन है, ये फ्रॉम फैसलाबाद, तो ये सेलफोन शॉप है हमारी, जब मैं जॉब करता हूँ। और अब हम गाड़ी ऐसा करते हैं, बैक करते हैं, गाड़ी तो गई है फर्स्ट। देन फिर आपसे अगले ब्लॉग में मुलाकात होगी। स्टे ट्यून्ड, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।